जी भट्ट साहब, किधर जा रहे हैं आप? यार आज मौसम बहुत अच्छा था तो मैंने सोचा थोड़ा लॉन्ग ड्राइव पे चलते हैं। खूबसूरत सा वीआईपी मौसम हुआ हुआ है तो बड़ा अच्छा था तो मैंने कहा चलें थोड़ा सा लॉन्ग ड्राइव पे चलते हैं। मौसम है बारिश का और याद तुम्हारी आती है। मौसम है बारिश का और याद तुम्हारी आती है। बारिश के हर एक कतरे से आवाज़ तुम्हारी आती है।